गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम हिंदी लिटरेचर का पार्ट 4 बारिश की बूंदें पढ़ेंगे। ये कविता, इसमें बारिश का बहुत ही सुंदर वर्णन किया गया है। पेज नंबर 25 निकाल लीजिए। कविता है रुई से बादल, नभ में बादल, ढोल बजाते आए बादल, टप टप बरसी कितनी बूंदें, आहा बारिश की ठंडी बूंदें। तो यहाँ पर नभ में बादल यानी कि आसमान में जो बादल है उसको रुई के समान बताया है। जैसे रुई सफ़ेद होती है ऐसे ही आसमान में बादल भी रुई जैसे लग रहे हैं। और जब बादल गरजते हैं तो उसकी तुलना किससे की गई है कि मानो बादल ढोल बजाते हुए आ रहे हैं। और आसमान से क्या हुआ, जो बूंदे, बहुत सारी जो बूंदें गिरती हैं वो कैसी आवाज़ करती हैं, टप टप। और ये बूंदें कैसी होती हैं, बहुत ही ठंडी होती हैं। मेंढक उछले ताल तलैया, कागज की नैया ताता थैया, कोयल कूके मोर भी नाचे। जब बारिश का मौसम होता है तो क्या होता है, सारे पशु पक्षी सभी प्रसन्न हो जाते हैं चारों तरफ। तो जब प्रसन्न हो जाते हैं तो क्या होता है, देखो जो ताल तलैया होता है यानी कि छोटे तालाब होते हैं उसमें मेंढक क्या करते हैं, उछलने लगते हैं। और जो बच्चे होते हैं वो कागज़ की नाव बनाते हैं ना। और ताता थैया कोयल कूके मोर भी नाचे। और जब चारों तरफ खुशहाली होती है तो क्या होता है, कोयल भी कूकने लग जाती है, मतलब कू करके गाना गाती है। और मोर नाचने लगता है। टप टप बरसी कितनी बूंदें, टुपुर टुपुर बारिश की बूंदें। बारिश आने पर क्या होता है, जो बूंदें होती हैं वो बहुत सारी टप टप करके नीचे गिरती हैं और कभी बारिश बहुत तेज़ होने लगती है। पानी भरी सड़कें भीगी भीगी, हलवा पकौड़ी खस्ता कचौड़ी, खेलते कूदते भागते बच्चे, छप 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 मोती जैसी बूंदे, आहा बारिश की ठंडी बूंदे। अब क्या होता है, जब बारिश आती है तो क्या होता है, सड़कों में पानी भर जाता है और सड़कें गीली हो जाती है। और ऐसे मौसम में कैसा मन करता है हमारा, हलवा पकौड़ी और कचौड़ी खाने का मन करता है। और बच्चे क्या करते हैं इस मौसम में, खेलते हैं कूदते हैं भागते हैं, मज़ा लेते हैं ना मौसम का। छप छप मोती जैसी बूंदें। और ये जो आसमान से बारिश हो रही है उसकी जो बूंदें हैं उसको किस प्रकार बताया गया है, बिल्कुल मोती जैसे, जैसे मोती हो उससे तुलना की गई है। और जो बारिश होती है इसकी जो बूंदें होती हैं बहुत ही ठंडी होती हैं। तो कविता हमारी यहाँ पर समाप्त हो गई है। इसके बाद बच्चों जो आपको कार्य दिया जाएगा वो हिंदी लिटरेचर की कॉपी में आपको करना है। धन्यवाद।